हेलो दोस्तों, आज हम asus के लैपटॉप में NVMe SSD डालेंगे। सबसे पहले हमने लैपटॉप को प्रॉपर्ली स्विच ऑफ कर लेना है। फिर इसके बेस पे 10 स्क्रूज दिए हुए हैं, इनको हम खोल लेंगे। एक अच्छे मैग्नेट वाला स्क्रू ड्राइवर ले लीजिए। इनके आगे की ओर जो साइड्स के स्क्रू है ये साइज़ छोटे होते हैं, और जो सेंटर में लगा हुआ है और बैक साइड जो हिंज वाली साइड में लगे होते हैं, इनके स्क्रूज़ की साइज़ थोड़ी सी बड़ी होती है। इस मॉडल में जो मदरबोर्ड है वो टच पैड पे अटैच है, सो जो बेस है हमारा ये बाहर की तरफ निकलेगा। एक स्क्रू मिसिंग है। अभी हमने ओपनर की मदद से बेस और टच पैड के बीच में जो गैप है उसमें ओपनर को डाल के बेस के जो लॉक्स होते हैं प्लास्टिक के उसको हम अनलॉक कर लेंगे। सभी साइड से आपने ऐसे ही करना है। हम धीरे से बेस को ऊपर उठाएंगे। आप देख सकते हैं ये हमारी हार्ड डिस्क लगी हुई है, ये बैटरी है और ये रैम की स्लॉट है। प्रोसेसर और हीट सिंक लगा हुआ है, ये CPU फ़ैन है, ये हमारी M.2 की ऑप्शन है। ये 10th जनरेशन का लैपटॉप है, इसमें हमने NVMe की SSD डालनी है M.2। ये हमारे पास सबसे पहले हमने बैटरी की केबल को डिस्कनेक्ट करना है। लॉक को स्लाइड करके बैटरी की केबल को ऊपर खींच लेना है। फिर इसमें हमने तोशिबा की 256 GB NVMe SSD डालेंगे। जैसे कट बना हुआ है ठीक वैसे ही उसके अंदर डालना है। उसके अंदर डाल के ये स्क्रू लगाना है। कई मॉडल्स में स्क्रू लगे होते हैं, इसमें स्क्रू नहीं लगा हुआ है। स्क्रू फिर हमने अपनी तरफ से लगा लेना है। स्क्रू एकदम प्रॉपर टाइट होना चाहिए, SSD आपकी लूज़ नहीं होनी चाहिए। अभी हमने जो बैटरी की केबल निकाली थी इसको अटैच कर लेंगे। जस्ट उसके ऊपर रख के जो पत्ती है लॉक वाली उसको हमने स्लाइड कर लेना है, ये लॉक हो जाएगा। अभी बेस को ऊपर रख लेंगे। ऊपर रख के इसको सभी साइड से प्रेस करना है ताकि जो प्लास्टिक के लॉक्स है वो प्रॉपर्ली लॉक हो जाएं। अभी हम बेस के सभी स्क्रूज़ को टाइट कर लेंगे। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और वीडियोस के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए नई नोटिफिकेशंस के लिए। लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए अगर आपको इससे कोई मदद मिली हो। अभी एक बार लैपटॉप को स्विच ऑन करके चेक कर लेंगे। ये देखिए लाइट आ गई है। जो लैपटॉप asus का है इसकी अगर हमने बैटरी की केबल डिस्कनेक्ट की है तो दोबारा जब लगाते हैं तो ये डिस्प्ले आने में थोड़ा सा टाइम लेता है, इसलिए आपने घबराना नहीं है, ये डिस्प्ले देगा। पावर की लाइट आप देख सकते हैं ऑन हो गई है तो ये डिस्प्ले भी देगा। ये देखिए डिस्प्ले आ गया है।